ग्वालियर और ओरछा में यूनेस्को द्वारा लैंडस्केप अर्बन हिस्टोरिक का यहाँ सत्र का शुभारंभ हो रहा है। सीएम शिवराज सिंह चौहान इस दौरान क्या कुछ कह रहे हैं, ये आपको सुनवाते हैं। और ये ऑटोमेटिकली अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मैप पे मध्य प्रदेश का नाम बहुत तेजी से उभर जाएगा। आज के कार्यक्रम में मैं हमारे बीच में मंत्री जी भी आ गए, उनका भी स्वागत करता हूं। सर हम आपके मार्गदर्शन में इस काम को अंजाम तक पहुंचाएंगे और यह प्रयास करेंगे कि ये बाकी प्रदेशों पूरे देश के लिए एक मिसाल बने। बहुत बहुत धन्यवाद। हमेशा की तरह आपकी साझेदारी के लिए बहुत बहुत आभारी है और अब मेरा ये निवेदन है कि माननीय एरिक पॉल जो कि यूनेस्को में बैठे हुए प्रोडक्शन है, उसका दोनों मैसेज भी प्रवेश किया जाए। सर एरिक पॉल जी कंट्री डायरेक्टर है यूनेस्को के, वो बाहर हैं, छुट्टी पे हैं, तो उन्होंने अपना वीडियो मैसेज दिया है। Excellencies, respected officials and representatives of the government of Madhya Pradesh, I am delighted to be addressing you today, albeit virtually. It is certainly a great honor for me to be speaking at the launch of a partnership between the Department of Tourism, Government of Madhya Pradesh, and UNESCO to introduce the historic urban landscape approach for the cities of Gwalior and Orchha, Madhya Pradesh, India. The historic urban landscape approach emerged out of the 2011 UNESCO recommendation on the historic urban landscape that I will afterwards refer to as the UNESCO recommendation. This was the first instrument on historic cities as an ensemble adopted in November 2011 by the UNESCO General Conference. This UNESCO recommendation has become ever more relevant in the current context of rethinking cities with a view to improving community well-being, supporting global goals of sustainable development, and responding to global challenges such as expanding urbanization and climate change. The two cities of Orchha and Gwalior to be covered under the project make excellent cases for the introduction of this recommendation. They are globally renowned for their historical and cultural landscapes and are growing as tourism and religious destinations. The cities, with their characteristic amalgamation of the past and the present, will, I believe, greatly benefit from the holistic approach that is part of the UNESCO recommendation. The aim of the UNESCO Department of Tourism Partnership is to identify unique features of Gwalior and Orchha in line with the UNESCO Historic Urban Landscape approach so that any urban developments to be conducted in Gwalior and Orchha is made keeping in mind the unique historical context of both cities. The resulting recommendations on the implementation of the approach, I'm confident, will be a model also for cities aspiring towards heritage-based sustainable urban development. This project also carries a particular importance for UNESCO New Delhi, as it is the first cooperation and in many ways a landmark partnership between UNESCO and the Madhya Pradesh state government in the field of culture. I am very pleased to take note that Madhya Pradesh has recently been taking a keen interest in various UNESCO programs in the field of culture. For example, Gwalior has been working on joining the UNESCO Creative Cities Network for a number of years, and as a result, Gwalior has been selected as one of two candidates from India for this program this year. And UNESCO New Delhi certainly wishes all the best for this final selection in hopes that it will become a member city of the UNESCO Creative Cities Network soon. I also look forward to
in more endeavors together to enhance and promote the wealth and diversity of cultural heritage of Madhya Pradesh. Last but not least, I would like to thank and congratulate once again the commitment made by the government of Madhya Pradesh to preserve its cultural heritage, in particular its historic towns, which will play an important role to make the urban developments of Madhya Pradesh more resilient, greener, and more sustainable, in line with the 2030 Sustainable Development Goals. I wish everyone the very best for this extraordinary journey to the heart of India's cultural heritage. Thank you. Shri Eric Falls, also, मैं एक और बार सभी को बधाई देना चाहती हूँ और हम सबकी यूनेस्को से यही उम्मीद है कि मध्य प्रदेश में सांस्कृतिक विरासत और सांस्कृतिक प्रकार एक साथ चलते हैं और इस समय पर बुलाना चाहती हूँ श्री की जुम्मी नाम को. मे आई प्लीज इन्वाइट ऑन दिस ऑपरचुनिटी who is a program specialist and chief of the Dustin Extension Institute. He kindly shared your opening remarks with us and also introduced the historic urban landscape approach. Over to you, Jimmy. Thank you, Mel. Can you hear me? Yes, indeed. Okay, thank you very much. Shri Shivraj Singh Chauhan, Honorable Chief Minister, Government of Madhya Pradesh. Shrimati Tushar Thakur, Honorable Minister of Tourism, Culture and Adhyatma, Government of Madhya Pradesh. Shri Shero Shekhar Shukla, Principal Secretary, Department of Tourism of the Government of Madhya Pradesh. On behalf of Culture Sector of UNESCO New Delhi, I'd like to express our gratitude to the government of Madhya Pradesh for inviting UNESCO New Delhi to work together to carry out this landmark project to serve as a tool for heritage-based urban development and management of Gwalior and Orcha in India. Urban areas, but only to help the management of changes in history towns or the changes that are necessary to provide enhanced their history characters and features, which will be the result of our cooperation. We serve as a notable example, not only for India, but also for South Asia. Thank you very much and God bless. Thank you very much, Jimmy. Your excellence is valuable as always. And Jesse Jumu Kumara. Sorry, can I request all the participants to please be on mute? Agar aap shindhi abhi keh rahe ho, please apne microphone ko mute pe rakhe. Jesse Jumu ji ne kaha, aaj se
शहरों का विकास पॉसिबल है उनकी हिस्टोरिक कैरेक्टर और डेवलपमेंट दोनों को साथ में रखते हुए। तो इससे हम आगे चर्चा करेंगे इंट्रोडक्टरी सेशन पे, बट इस समय मैं आमंत्रित करना चाहती हूँ हमारी पर्यटन संस्कृति और अध्यात्म मंत्री जी को सुषमा ठाकुर जी को इस अवसर पर अपने विचार हमारे साथ व्यक्त कर दिया। संस्कृति विभाग और मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड बहुत धन्यवाद देता है यूनेस्को नई दिल्ली का कि उन्होंने हमारी सांस्कृतिक आध्यात्मिक नगरी ग्वालियर और ओरछा को हिस्टोरिकल अर्बन लैंडस्केप के लिए चुना है। मैं उम्मीद करती हूँ कि ये जो प्रोजेक्ट है निश्चित रूप से विश्व स्तर पर हमारी इन दोनों नगरों को स्थापित करने में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। मध्य प्रदेश शासन माननीय मुख्यमंत्री जी संस्कृति अध्यात्म और पर्यटन के प्रति बहुत ही समर्पित उनका व्यक्तित्व है। वो सदैव हमें मार्गदर्शन करते रहते हैं कि इस क्षेत्र में हम कहीं कोई कोर कसर नहीं छोड़ने वाले और नगर विकास नगर नियोजन योजन के जो मानदंड आपके साथ होंगे निश्चित पालन करेगा और हम अपने दोनों नगरों को विकास के चरम पर जाएंगे सांस्कृतिक दृष्टि से ऐतिहासिक दृष्टि से और प्राकृतिक मूल्यों का संरक्षण करते हुए हमें नगर के नियोजन में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाएंगे। आपके पास धन्यवाद। आपका बहुत बहुत धन्यवाद मुखी जी, हम आपके सवालों के लिए आभारी हैं और इस पर जिसका हमें बहुत बहुत इंतजार था माननीय मुख्यमंत्री जी श्री शिवराज चौहान, मेरा आपसे विनम्र निवेदन है कि आप इस साझेदारी यूनेस्को और डिपार्टमेंट ऑफ टूरिज्म मध्य प्रदेश सरकार के बीच को लॉन्च करें और फिर अपने विचार हमारे साथ व्यक्त करें और अपने विचारों से मेरे साथ यहां उपस्थित हमारी टूरिज्म मिनिस्टर संस्कृति और अध्यात्म मंत्री सुश्री उषा ठाकुर जी, शिव शेखर जी, एरिक फाल्ट जी, सुश्री जूनी हॉन जी, सुश्री नेहा दीवान जी, यूनेस्को के कंसल्टेंट निशांत उपाध्याय जी और यूएस से सम्मिलित होने वाले रेंट एपिज जी, उपस्थित सभी मित्रों, भारत अत्यंत प्राचीन और महान राष्ट्र है। भारत की संस्कृति, भारत के जीवन मूल्य, भारत की कला, भारत की आध्यात्मिक विरासत, एक नहीं अनेकों ऐसी विशेषताएं जो पूरी दुनिया का ध्यान आकर्षित करती है। सारी दुनिया ही एक परिवार है, ये आज नहीं हजारों साल पहले भारत ने कहा वसुधैव कुटुंबकम। अलग अलग विचारों का स्वागत करते हुए भारत ने कहा एकम सद विप्रा बहुधा वदंती, सत्य एक है। दुनिया में लोग अलग अलग तरीकों से उसको कहते हैं। सबके मंगल और कल्याण की कामना करने वाला भारत अनेकों विविधताओं से भी भरपूर है और उस विविधता में एकता का भी दर्शन होता है। हमारी सांस्कृतिक विरासत और ऐतिहासिक धरोहरों के कारण मध्य प्रदेश भी
देश का दिल है, मध्य प्रदेश हार्ट ऑफ इंडिया है, और मध्य प्रदेश में तीन तीन वर्ल्ड हेरिटेज है। खजुराहो अगर कोई भारत यात्रा पे आता है तो खजुराहो आए बिना उसकी यात्रा अधूरी रहती है। खजुराहो मध्य प्रदेश में भीम बैठका, जहां लगभग 35,000 साल पुरानी मानव सभ्यता दीवारों पे उकेरे हुए चित्र उसकी प्राचीनता की, उस समय की संस्कृति की, उस समय की परंपराओं की कहानी कहते हैं। हमारे यहां सांची है, हमारे यहां नेशनल पार्क जिसमें सतपुड़ा को आपने अभी चयनित किया है, और ये दोनों शहर जो है हमारे, मैं यूनेस्को को धन्यवाद देना चाहता हूं, क्योंकि हमारा ग्वालियर और हमारा ओरछा ये हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप के अंतर्गत पायलट प्रोजेक्ट के जो दायित्व आपने लिया है उसके लिए मैं आपको यूनेस्को को हृदय से धन्यवाद देता हूं, भारत सरकार को भी धन्यवाद देता हूं, केंद्र सरकार और पर्यटन मंत्रालय उनके सहयोग से हम प्रदेश में स्थित प्राचीन स्मारकों और अन्य धरोहरों का संरक्षण का कार्य पूरी निष्ठा के साथ करने का प्रयास कर रहे हैं। मध्य प्रदेश में रिलीजियस टूरिज्म की पहले से ही अपार संभावना है, लेकिन आपके इस फैसले के कारण ऐतिहासिक और धार्मिक टूरिज्म को और बढ़ावा मिलेगा। हमारा ग्वालियर न केवल प्राचीन शहर है बल्कि ऐतिहासिक विरासतों के लिए प्रसिद्ध है, साहित्य, संगीत, कला, चित्रकला, शिल्प, हस्तकला, इनके लिए विश्व भर में जाना जाता है। जो भारत को जानते हैं उन्हें तानसेन का नाम जरूर सुना होगा, संगीत सम्राट तानसेन, ग्वालियर के पास ही उनका जन्म हुआ। भव्य मंदिरों, प्राचीन महलों और कलात्मक स्मारकों के लिए ग्वालियर देश और दुनिया में प्रसिद्ध है। ओरछा की तो बात ही निराली है। अगर भारत की बात करें तो राम हमारे अस्तित्व है, आराध्य है, प्राण है, भगवान है, रोम रोम में रमे, लेकिन वो केवल भगवान नहीं है, ओरछा में राजा है वो। मैं आज जानकारी देना चाहता हूं, ओरछा में किसी मुख्यमंत्री को गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया जाता, गार्ड ऑफ ऑनर के हकदार है केवल राजा राम। रोज हमारी पुलिस की टुकड़ी उनको गार्ड ऑफ ऑनर देती क्योंकि राजा वो है वहां। और ओरछा भी धर्म, साहित्य, कला और संस्कृति का अनूठा संगम है। 16वीं शताब्दी के बेतवा नदी के तट पर स्थित ऐतिहासिक और प्राचीन इमारतें जिनका अपना यादगार इतिहास है, और आपने दोनों शहरों का चयन हिस्टोरिक अर्बन लैंडस्केप के अंतर्गत किया है। इसके कारण प्राचीन विरासत को बचाते हुए हम शहरों का विकास भी करेंगे, हम परंपराओं को, विरासत को बचाकर रखें और शहरों को आधुनिक भी बनाएं। ये प्रयास यूनेस्को के साथ मिलकर मध्य प्रदेश इन दोनों शहरों में करेगा। और इसके कारण टूरिज्म का निश्चित तौर पर मध्य प्रदेश में विकास होगा। और हम जानते हैं टूरिज्म ऐसी इंडस्ट्री है जिसमें पैसा कम लगता है, रोजगार के अवसर ज्यादा सृजित होते हैं, जो आज की जरूरत है आफ्टर कोरोना
कोविड संक्रमण, रोजगार के नए अवसर सृजित करना भी एक बड़ा काम है। मध्य प्रदेश की जो टूरिज्म की हमारी पॉलिसी है, और हम टूरिज्म के हर एक आयाम को, चाहे वो ऐतिहासिक टूरिज्म हो, आध्यात्मिक टूरिज्म हो, हमारे घोर घने जंगल सतपुड़ा के भवानी प्रसाद मिश्र जी एक प्रसिद्ध कवि हुए, वो कहते थे सतपुड़ा के घने जंगल ऊंघते अनमने जंगल, एक अलग एहसास कराते। मोगली भी हमारे ही प्रदेश में हुआ, जिसकी कहानियां देश विदेश में विख्यात है, और इसलिए सतपुड़ा और भेड़ाघाट का भी आपने चयन किया है। अद्भुत है भेड़ाघाट, संगमरमर की दूधिया चट्टानों के बीच कल कल छल छल करके नीचे बहती नर्मदा जी एक अलग दृश्य उपस्थित करते हैं। तो निश्चित तौर पर आपके सहयोग से न केवल मध्य प्रदेश की सांस्कृतिक, आध्यात्मिक, प्राचीन, ऐतिहासिक विरासत दुनिया के सामने आएगी, बल्कि उनको नया स्वरूप भी देंगे, आधुनिक सुविधाओं से भी सज्जित करेंगे, और मध्य प्रदेश में टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा। मैं एक बार फिर यूनेस्को के सभी मित्रों को, भारत सरकार को इसके लिए हृदय से धन्यवाद देता हूं, और विश्वास दिलाते हुए कि मध्य प्रदेश सरकार पूरी गंभीरता से आपके साथ मिलकर वांछित लक्ष्यों को प्राप्त करेगी। बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत धन्यवाद माननीय मुख्यमंत्री जी आपके बहुमूल्य समय के लिए, और आज आपने इस लॉन्च के साथ ओरछा और ग्वालियर, मध्य प्रदेश और भारत की विरासत और विकास के साथ में एक नई लीडरशिप और एनर्जी डाली है। आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और बाकी सबका भी मैं अब बहुत धन्यवाद करना चाहती हूँ। आपकी मूल्यवान शक्ति है, खास करके हमारे मुख्यमंत्री जी, हमारे मंत्री जी और प्रिंसिपल सेक्रेटरी मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड का भी। और फिर हम अभी 5-10 मिनट में दोबारा मिलेंगे एक टेक्निकल इंट्रोडक्टरी सेशन के लिए। तो मेरा आपसे निवेदन